નમસ્કાર દોસ્તો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પર મિત્રો આજે આપણે ધોરણ સાતની હિન્દી વિષયની તારીખ ચાર એક બે હજાર પચીસ ના રોજની છે એકમ કસોટી છે જે ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક છે એકમ કસોટીની તેનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોવાના છે મિત્રો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે ધોરણ સાતની જે હિન્દી વિષયની ચાર એક બે હજાર પચીસના રોજની જે એકમ કસોટી છે એની સિવાયની અત્યાર સુધીની જેટલી પણ એકમ કસોટીઓ મુકાય છે તે બધી જ એકમ કસોટીઓના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફ આપણી ચેનલ ઉપર મુકાઈ ચૂક્યા છે આ વિડીયો અને પીડીએફનો અભ્યાસ કરવા માટેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો જરૂરથી તેનો અભ્યાસ કરી લેજો ચાલો તો જોઈએ આપણે પ્રશ્ન નંબર એક નિમ્નલી प्रश्नों के उत्तर सवाल बेटी धरती पर करेगी? तो जो स्वयं सेवक का अर्थ सेवा की भावना से काम करने वाला इंसान होता है तीजो सवाल चौथी स्त्री ने अपने बेटे का परिचय किस प्रकार दिया तो जवाब अवश्य चौथी स्त्री ने कहा कि मेरा बेटा तो एक साधारण लड़का है वह न तो गंधर्व सा गायक है न भीम सा बलवान और न बृहस्पति सा बुद्धिमान मैं उसकी प्रशंसा कैसे करूं इस प्रकार चौथी स्त्री ने एक सीधे साधे लड़के के रूप में अपने बेटे का परिचय दिया चौथा तो तो सवाल आप पढ़ना लिखना क्यों चाहते हैं तो जवाब अवश्य मैं पढ़ना लिखना इसलिए चाहता हूं ताकि ज्ञान प्राप्त कर सकूँ और अपने विचारों को व्यक्त कर सकू यह जीवन को बेहतर बनाने में मदद करता है पांचवा सवाल हजरत अली ने एक मोमबत्ती बुझाकर दूसरी मोमबत्ती क्यों जलाई तो हजरत अली राज का काम कर रहे थे इसलिए उन्होंने राज की मोमबत्ती जला रखी थी जब उन्होंने निजी काम शुरू किया तो वह मोमबत्ती बुझाकर उन्होंने अपनी मोमबत्ती जलाई इस प्रकार चोरी और हरामखोरी से बचने के लिए हजरत अली ने दूसरी मोमबत्ती जलाई त्यार पची से विभाग बे हमें पहला सवाल बेटी धरती पर क्या करेगी तो जिस तरह आकाश में चांद चमकता है उसी तरह मैं धरती पर चमकूंगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाऊंगी बीजो सवाल हमारे पुरखों ने क्या कहा है हमारे पुरखों ने कहा है किसके धन माल की लालसा मत करो माँ ग्रुद माँ ग्रुद्ध कश्यश दिनम त्यारिजू दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में क्या कहा दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में कहा कि उसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता वह बहुत ही शक्तिशाली है वह बड़े बड़े बहादुरों को भी पछाड़ देता है वह आधुनिक युग का भीम है इस प्रकार दूसरी स्त्री ने अपने बेटे के अपने बेटे के बल का बखान किया त्यार्षित्री चौथा सवाल बेटी दुनिया को कैसे समझना चाहती है बेटी मेहनत कर पढ़ाई करेगी और अपनी बुद्धि का विकास करेगी वह लोगों के कार्यों और व्यवहारों को देखेगी इस तरह बेटी दुनिया को समझना चाहती है पांचवा सवाल अंत में वृद्ध महिला ने क्या कहा अंत में वृद्ध महिला ने कहा कि जो बहुत देर से इन औरतों के पीछे चलती हुई इनकी बातें सुन रही थी पास आकर बोली देखती क्या हो यही सच्चा हीरा है त्यारे विभाग तरण आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं तो बड़ा होकर मैं अपंगों का डॉक्टर बनना चाहता हूँ आप किसको प्रामाणिक इंसान कहते हैं जो व्यक्ति अपनी मेहनत की कमाई के सिवाय और, और किसी धन का उपयोग नहीं करता उसे मैं प्रामाणिक इंसान कहता हूँ प्रामाणिक दुकानदार वस्तु का सही दाम लेता है प्रामाणिक अधिकारी कभी किसी से रिश्वत नहीं लेता प्रामाणिक टैक्सी वाला मीटर में दिखाए दाम से अधिक किराया नहीं लेता ऐसे लोगों को मैं प्रामाणिक इंसान कहता हूँ आदमी सच्चा हीरा किसे कैसे बन सकता है तो आदमी ने आदमी में ज्ञान गुण होना अच्छी बात है उसका वीर होना भी प्रशंसनीय है लेकिन यदि उसका ज्ञान आचरण में नहीं उतरता तो वह व्यर्थ है कोरा ज्ञान किसी के उपयोग में नहीं आता अपने ज्ञान और गुण को कर्म में उतार कर ही उन्हें सफल बनाया जा सकता है इस प्रकार कर्म करके बड़ों की सेवा और जरूरतमंदों की मदद करके ही आदमी सच्चा हीरा बन सकती है चौथो सवाल बेटी फूल जैसी सुंदर बनकर क्या बनना चाहती है तो जिस तरह बाग में सुंदर फूल खिलते हैं उसी तरह मैं दुनिया रूपी बगीचे में लिखूंगी और अपने कार्यों से जीवन में सुगंध फैलाऊंगी नरेंद्र में कौन कौन से गुण नजर आते हैं तो नरेंद्र में दृढ़ता और आत्मविश्वास समाज सेवा ज्ञान की खोज और सादगी और स्वयंज गुण नजर आते हैं त્યાર પછી છે વિભાગ 4 માં પહેલો બેટી ક્યાં બનના ચાહતે હે તો બેટી پڑھના લખના ઓર મહેનત કરકે આગે બડકર આત્મનિર્ભર આત્મનિર્ભર ઓર દુનિયા કે વ્યવહારો કો દેખના ઓર સમજના ચાહતે હે પહેલી સ્ત્રી ને અપને બેટી કી પ્રશંસા કેસે કી તો પહેલી સ્ત્રી ને કહા કી મેરા બેટા લાખો મે એક હે uska કંઠ બહુત મધુર હે વહ બહુત અચ્છા ગાતા હે uske ગીત કો સુનકર કોયલ ઓર મેના ભી ચૂપ હો જાતી હે લોગ બડે ચાઉં સે uska ગીત સુનતે હે ભગવાન સબકો મેરે જેસા બેટા દે ਇਸ પ્રકાર પહેલી સ્ત્રી ને अपने गायक बेटे की प्रशंसा की त्यारछे तीजा सवाल लड़के ने रोने का क्या कारण बताया लड़के ने रोने का कारण बताते हुए कहा कि उसके पास एक चवन्नी थी जो कहीं गिर गई अगर वह नहीं मिली तो माँ उसे बहुत पीटेगी चौथा सवाल बेटी पढ़ लिख कर क्या करेगी तो जवाब अवश्य बेटी पढ़ लिख कर और मेहनत कर अपने पैरों पर खड़ी होगी वह सारी दुनिया को देखेगी और समझेगी इस तरह बेटी आगे बढ़ेगी और दुनिया को दिखा देगी कि वह किसी भी बात में किसी से कम नहीं है पांचवा सवाल सफलता के आधार क्या क्या है तो लक्ष्य के प्रति एकाग्रता अविरत अभ्यास कठोर परिश्रम और लगन ही सफलता के आधार है त्यार पच्छी छः विभाग पांच हवा को चुनना का अर्थ क्या होता है तो हवा का हवा को चुन चुमना का अर्थ प्रगति एक करती हुई अपनी मंजिल पर पहुंचना होता है आप अपनी माता को किस काम में मदद करते हैं मैं अपनी माता को घर के कामों में मदद करता हूं जैसे कि सफाई करना खाना बनाना और सामान लाने में मदद करना इसके अलावा जब भी वे थकी हुई होती है तो उनका मनोबल बढ़ाने की कोशिश करता हूँ तीसरी स्त्री ने अपने बेटे की विशेषता में क्या कहा तीसरी स्त्री ने कहा कि मेरा बेटा साक्षात बृहस्पति का अवतार है वह जो कुछ पढ़ाता है पढ़ता है उसे एकदम याद कर लेता है ऐसा लगता है मानो उसके कंठ में सरस्वती का निवास हो इस प्रकार तीसरी स्त्री ने अपने बेटे की बुद्धि की तारीफ की चौथा सवाल आत्मनिर्भर बनने के लिए आप क्या करेंगे आत्मनिर्भर बनने के लिए हम पढ़ाई करेंगे हम अपनी योग्यता के अनुसार कोई काम करेंगे हमारा काम भले छोटा हो परंतु हम उसमें सफल होने की पूरी कोशिश करेंगे पाँचवा सवाल मुख्य अतिथि को द्वार पर क्यों रोक दिया तो मुख्य अतिथि मुख्य न्यायाधीश महादेव गोविंद रानडे जैसे ही वह विद्यालय के द्वार पर पहुंचे वैसे ही स्वयंसेवक ने उन्हें अंदर जाने जाने से शालीनतापूर्वक रोक दिया और निमंत्रण पत्र की मांग की મિત્રો ધોરણ સાતની તારીખ ચાર એક બે હજાર પચીસના રોજની ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંકની જે સોલ્યુશન છે હિન્દી વિષયની તેની પીડીએફ મેળવવા માટેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે જરૂરથી તેનો અભ્યાસ કરી લેજો સાથે સાથે આપણી એપ્લિકેશન છે ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ અહીંયાથી પણ તમે સોલ્યુશનની પીડીએફ મેળવી શકશો તો જરૂરથી મેળવી લેજો જે તમારી પરીક્ષા માટે પણ તમને ખૂબ જ ઉપયોગી સાબિત થશે ચાલો ત્યાર પછી પેરેગ્રાફ આપેલા છે એના ઉપરથી આપણને પ્રશ્ન પૂછેલા છે તો આ પેરેગ્રાફને ધ્યાનપૂર્વક વાંચવાના છે સમજવાના છે અને જોઈએ એમના ઉપરથી પહેલો સવાલ मनुष्य का कर्तव्य क्या है तो जवाब अवश्य माता पिता की सेवा करना मनुष्य का मात्र कर्तव्य है माता पिता संतान का पालन कैसे करते हैं तो माता पिता दुख उठाकर विपत्तियां झेलकर वे अपने संतान का पालन करते हैं माता पिता का बदला क्यों चुकाया नहीं जा सकता माता पिता का बदला इसलिए नहीं चुकाया जा सकता क्योंकि वे अपने संतान के लिए कितनी कष्ट और विपत्तियों का सामना करते हैं कौन कृतज्ञ होता है मनुष्य विद मनुष्य विद्या यौवन और धन आदि के अभिमान में उसका सम्मान और शुश्रुषा नहीं करता वह महाकृतज्ञ है क्या करने से विद्या निष्फल हो जाती है तो विद्या प्राप्त करके जो गुरु की शिक्षा की सेवा में मन नहीं लगाते उनकी विद्या निष्फल हो जाती है ત્યાર પછી છે વિભાગ 2 એનો જોઈએ આપણે પહેલો સવાલ વેદો ઓર ઉપનિષદો મેં ક્યાં કહા ગયા હે તો વેદો ઓર ઉપનિષદો મેં કહા ગયા હે કે પરોપકાર સે બડકર ઓર કોઈ પુણ્ય નહીં હે राजा शिवी ने कबूतर की रक्षा कैसे की तो राजा शिवि ने कबूतर की रक्षा के लिए बाजों को अपना मांस काट कर खिलाया था दूसरों के लिए किस किस ने बलिदान दिए तो दूसरों के लिए हजारों भारतीयों ने बलिदान दिए हैं महान कौन है तो दुखी व्यक्ति के दुख दूर हो जाने पर उसके मूर्ख पर आई उसके मुख पर आई मुस्कान के कारण यदि आप हैं तो आपसे महान और कोई नहीं है हम दुखी व्यक्ति के मुख पर मुस्कान कैसे ला सकते हैं तो हम दुखी व्यक्ति का सहारा बनकर उसके मुख पर मुस्कान ला सकते हैं ત્યાર પછી વિભાગ 3 अपन ने अपेलो છે એનો પેરેગ્રાફ છે એના ઉપરથી પહેલો સવાલ દેશની ઉન્નતિ ઓર ઉથાન કિન પર નિર્ભર કરતા હે ક્યો તો દેશની ઉન્નતિ ઓર ઉથાન વિદ્યાર્થીઓ કી ઉન્નતિ ઓર ઉથાન પર નિર્ભર કરતા હે કારણ આજ જો વિદ્યાર્થી હે વેહી કલ કે ભારત કે નાગરિક હોંગે રાષ્ટ્ર કે રાષ્ટ્ર કોશકતીશાળી બનના નેહતુ વિદ્યાર્થીઓ કા ક્યા કર્તવ્ય હે तो राष्ट्र को शक्तिशाली बनाने हेतु तो विद्यार्थियों का कर्तव्य है कि वे अपने जीवन का निर्माण बड़ी सतर्क और सावधानी से करें किस प्रकार के विद्यार्थी राष्ट्र और समाज के लिए बोझ बन जाते हैं तो जो विद्यार्थी राष्ट्रीय दृष्टिकोण से अपने जीवन का निर्माण नहीं करते वे राष्ट्र और समाज के लिए बोझ बन जाते हैं विद्यार्थियों को अपना भावी जीवन का निर्माण कैसे करना चाहिए तो विद्यार्थियों विद्यार्थियों को चाहिए कि वे अपने भावी जीवन का निर्माण बड़ी सतर्कता और सावधानी से करें પરિચ્છેદ કોચિત શીર્ષક વિભાગે પેલું કુછ લો ગિરનાર કી પરિક્રમા કરે હે તો એમાં જે છે તે અનિશ્ચિત સંખ્યા વાચક વિશેષણ મિર્ચ તીખા હે તો એમાં તીખા ગુણવાચક વિશેષણ મેન કિતાબે હૈ તો તીન નિશ્ચિત સંખ્યા વિશેષણ ममता ने एक किलो चीनी खरीदी तो एक किलो है परिमाणवाचक विशेषण कोमल को कई किताबें दे गया तो कोई कोई ये सार्वनामिक विशेषण बीरबल बुद्धिमान था तो बुद्धिमान गुणवाचक रमेश सातवीं कक्षा में है सातवीं निश्चित संख्यावाचक वे लड़कियां खेल रही है तो वे ये सार्वनामिक विशेषण राधिका ने एक लीटर दूध खरीदा तो एक लीटर है परिमाणवाचक विशेषण सागर के पास थोड़ी ही टॉफ़ी है तो थोड़ी अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण ત્યાર પછી ત્રીજું વિવેકને પાંચ કિલો ચાવલ મંગવાયા તો પાંચ કિલો પરિમાણવાચક વિશેષણ જ્યાદા લોકો બેઠનેલટ ગઈ જ્યાદા એ અનિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણ કવે ક રંગ કાલા હોતા તો કાલા એ ગુણવાચક વિશેષણ હમ દોનો કો અહેમદાબાદ ઘૂમને ગયે તો દોનો એ નિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણ મેરા કામ પૂરા હો ગયા તો પૂરા એ પરિમાણવાચક વિશેષણ ત્યાર પછી છે વિભાગ ચાર વિશાલ પાંચ લીટર તેલ લે કરાયે તો પાંચ લીટર પરિમાણવાચક વિશેષણ યહ પેન્સિલ હિરલ કી તો હિરલ વ્યક્તિવાચક વિશેષણ કુછ લડકોને पर्यावरण बचाने का बीड़ा उठाया तो कुछ अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण विशेषण में सॉरी बगीचे में लाल फूल ज़्यादा है तो लाल है गुणवाचक विशेषण त्यार पे धवल डेढ़ बजे स्कूल आया तो डेढ़ बजे निश्चित संख्यावाचक त्यार पशे मेरे पास हजार रुपये है तो हजार है निश्चित संख्यावाचक मैंने बाजार से बहुत खरीदी की तो बहुत है परिमाणवाचक विशेषण इला ने एक किलो हल्दी खरीदी तो एक किलो है परिमाणवाचक विशेषण वह लड़की पढ़ रही है तो वह सार्वनामिक विशेषण मैंने पंजाबी खाना खाया तो पंजाबी है गुणवाचक विशेषण ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર ચાર નિમ્નલિખિત વાક્યો કે કાલ પહેચાન કર લિખે દીપક કલ આને વાળા હૈ તો ભવિષ્ય મેદાનમાં ખેલ રહે તો વર્તમાન કાલ દક્ષેશને કહાની સુનાઈ સુનાઈ તો ભૂતકાલ હમ હિન્દી સીખતે હે તો ભવિષ્યકાલ હમ હિન્દી સીખતે હે આ ભવિષ્યકાલ નથી પરંતુ અહીંયા ખાસ ધ્યાન રાખજો આ વર્તમાન કાલ આવશે અહીંયા બેટી હવા કો ચૂમેગી તો ભવિષ્યકાળ તાલાબ મે ફૂલ થે તો भूतकाल माली बगीचे से फूल चुनेगा तो भविष्य काल गांधीनगर गुजरात में है या वर्तमान काल आशे मित्रों खास याद रखो गांधीनगर गुजरात में है तो वर्तमान काल पिताजी के जूते खो गए तो अँ जूते खो गए जैसे भूतकाल त्यार बेटी तितली बनना चाहती है तो बेटी तितली बनना चाहती है भविष्य काल चौथी स्त्री का बेटा हीरा है तो हीरा है ये वर्तमान काल આવશેયા મિત્રો ખાસ ધ્યાન રાખજો लड़के के पास एक चवननी थी तो ये भूतकाल આવશે डाकिया डाक લાવેગા તો ભવિષ્યકાલ છે આવશે મે दादा जी के साथ मंदिर जाता हूं तो આ જે છે તે વર્તમાન કાળ છે ત્યાર પછી છે میرے پیروں میں درد હો رہا تھا તો અહીંયા ભૂતકાળ આવશે त्यारे चौथू चूहे उछल कूद कर रहे थे तो भूतकाल कप्तान नाश्ता कर रहा है तो वर्तमान काल हजरत अली राजकाज का काम करते थे तो भूतकाल हम उज्जैन जाएंगे भविष्य काल आज स्कूल में छुट्टी है तो वर्तमान काल हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं तो चलते हैं एटले वर्तमान काल दादाजी अखबार पढ़ रहे दादी जी अखबार पढ़ रही थी एटले भूतकाल मैं किताबें खरूद खरू खरीदूंगी तो भविष्य काल हम पहले रामनगर में रहते थे तो भूतकाल जानकी कपड़े खरीदेगी तो भविष्य काल त्यारे निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए तो पहली काव्य पंक्ति आप फूल जैसी सुंदर मैं बागों में खिले खिलूँगी तितली बनूंगी मैं हवा को चुमूंगी हवा को चुमूंगी नाचूंगी गाऊंगी तो जिस तरह बाग में सुंदर फूल खिलते हैं उसी तरह मैं दुनिया रूपी बगीचे में खिलूंगी और अपने कार्यों से जीवन में सुगंध फैलाऊंगी जिस तरह तितली हवा में उड़ती है उसी तरह मैं भी प्रगति करती हुई अपनी मंजिल पर पहुंच जाऊंगी मंजिल पर पहुंचकर मेरा दिल नाच उठेगा ना और मैं खुश होकर गाने लग जाऊँगी त्यार पछी विभाग बे आपने आप पढ़ूंगी लिखूंगी, मैं मेहनत करूंगी अपने पाँव चल कर मैं दुनिया को देखूंगी, दुनिया को देखूंगी, मैं दुनिया को समझूंगी। मैं पढूंगी, लिखूंगी और मेहनत कर आगे बढूंगी। मैं आत्मनिर्भर बनूंगी पढ़ लिख कर मैं दुनिया के व्यवहारों को देखूँगी और समझूंगी विभाग त्रौन मैं बेटी हूँ मैं अपना विकास करूँगी मैं दूसरों का सहारा बनूँगी उन्हें आश्रय दूँगी मैं बेटी हूँ मैं किसी से कम नहीं જીસ તરહ આકાશ મેં ચાંદ ચમકતા હોય ઉસી તરહ મેં ધરતી પર ચમકુંગી ઓર ચારો ઓર આપના પ્રકાશ ફેલાઉં ઓર ચારો ઓર મેરા યશ ફેલેગા તો મિત્રો અહીંયા આપણે આ ધોરણ સાતની હિન્દી વિષયની આ જે એકમ કસોટી છે તે પૂર્ણ કરીએ છીએ ફરી મળીશું આપણે ધોરણ સાતની આવતી એકમ કસોટીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે મિત્રો આપણી આ ચેનલ ઉપર અત્યાર સુધીની જેટલી પણ એકમ કસોટીઓ લેવાય છે તે બધી જે એકમ કસોટીઓના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફ મુકાઈ ચૂક્યા છે આ વિડીયો અને પીડીએફનો અભ્યાસ કરવા માટેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે